मोंटू बंदर की शरारत। एक जंगल में मोंटू नाम का बंदर रहता था। वह बहुत शरारती था। एक दिन उसने देखा कि गांव के किसान खेत में आम खा रहे हैं। मोंटू को भी आम खाने का मन हुआ। वह चुपके से पेड़ से उतरकर किसान की टोपी में आम रखकर भाग गया। किसान ने सोचा, अरे मेरी टोपी में आम कहां से आ गया। इतना कहते ही मोंटू पेड़ से चिल्लाया, क्यों टोपी में आम खिलाने का नया तरीका है क्या। किसान हंस पड़ा और बोला, तू बंदर नहीं शरारती है, पूरा मजाकिया राजा है।